अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं दार्टेक सिरप के बारे में। ये किस किस अलामत में दिया जाता है और ये ख़ास तौर बच्चों के मसलों के लिए काम आता है। जैसे ये मौसमी तब्दीलियों की वजह से एलर्जी वगैरह के लिए नज़ले ज़ुकाम में भी दिया जाता है, एलर्जी में भी दिया जाता है और ये दाने फुंसियों में भी दिया जाता है। और ये आप इसकी डोसेज मैं आपको बताता चलूँ, 2 से 6 साल की उम्र के बच्चों के लिए दिन में 2 बार आधा चाय का चमचा, 6 से 12 साल की उम्र के बच्चों के लिए दिन में 2 बार 1 चाय का चमचा, 12 साल से ज़ायद उम्र के बच्चों के लिए दिन में 1 बार 2 चाय के चमचे या डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। ये GHT कंपनी का है, हर अच्छे मेडिकल से आपको ये मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।